अबे ना बताइए, यहाँ पे जो पंखा पंखा चल रहा एलुमिनियम से इसके है ना, तो कहाँ पे इसके फ्रंट से चला के अभी भी नहीं चला। ज़्यादा हीट होने के कारण तार टूट गई इसकी, तार जोड़नी पड़ेगी। तो जोड़ के हाथ से इसको लगा देंगे। सेट करके तीनों को तीन ला के अच्छा वीडियो बना रहा है हो गया वह तो सही। आगे गर्म हवा यूट्यूब पे गिरेगा कैसे देखने के लिए। ओ भाई ये आ गया स्वाद, गर्मा गर्म हवा।